तो गाइस ये रही कुनाली की न्यू बाइक R15। तो गाइस आज हम जा रहे हैं कुनाली की न्यू स्पोर्ट्स बाइक की डिलीवरी के लिए। अभी रिवील करेंगे जाके मस्त। तो गाइस अभी हम घर से निकल चुके हैं। तो गाइस फाइनली डिलीवरी का टाइम आ चुका है। ये रही हमारी बाइक। अब इसको रिवील करते हैं कौन सी बाइक है कुनाली का। 3, 2, 1 कांग्रेचुलेशन कुनाली। तो गाइस ये रही कुनाली की न्यू बाइक R15 स्पोर्ट्स बाइक। इसमें चाबी भी लगती है भाई, देखो ये चाबी लगती है तब ऑन होती है। चलो भाई शोरूम से बाहर ले आए हम।